तो क्या आपको भी कुछ इस तरह का साउंड इफेक्ट चाहिए जब भी आप कोई USB कनेक्ट या डिस्कनेक्ट करो? तो उसके लिए सबसे पहले आपको आ जाना है YouTube पर और इन दो वीडियोस का ऑडियो डाउनलोड कर लेना है क्रोम से। फिर उस ऑडियो को हमें WAV में कन्वर्ट करना होगा, जिससे हम यहाँ से कर लेंगे। फिर डेस्कटॉप पर राइट क्लिक करके पर्सनलाइज पे जाएंगे। फिर सिस्टम में साउंड में जाकर थोड़ा स्क्रॉल डाउन करके मोर साउंड सेटिंग्स को ओपन करेंगे। फिर यहाँ साउंड्स के सेक्शन में जाके फाइंड करेंगे डिवाइस कनेक्ट और उस पर टैप करके सिंपली ब्राउज करेंगे अपनी ऑडियो फाइल्स को और सिलेक्ट करके अप्लाई कर लेना है। और सेम डिवाइस डिस्कनेक्ट के लिए भी। तो बस अब आपके PC में भी ये कस्टम साउंड आ जाएगा।